अभी हम लोग इंजन एक फिटिंग कर रहे हैं यामा रेजेड का। तो क्रैंक अभी इसमें इंस्टॉल करना है। तो एक साइड फ्री रहता है और एक साइड जाम रहता है। तो इसको आज हम लोग आसान तरीक़ा से कैसे बिठाना है ये चीज़ देखेंगे। जैसे इस पे हथौड़ा मारेंगे तो क्रैंक टाल हो जाएगा, लेकिन आसान तरीक़ा से इसको बिठाना है। कैसे? हीट गन से बिठाएंगे। तो चलिए दिखाते हैं आपको। मुंह को सामने करो।